भाई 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 बर्नआउट देख रहे हो। एक तो सुपर बाइक में बहुत जल्दी ये कुछ हो जाता है। वो देखो। तो गाइस आपको एक रिएक्शन दिखाता हूँ। तो क्या हुआ? वो कर रहा है आंटी, वो जो पीछे बाइक वाला है वो कर रहा है, वो जिसके पास बाइक है वो कर रहा है। सॉरी